Praise the Lord. I am पुष्कर from जलंधर सिटी पंजाब. I am 14 year old और मैं आज आपके साथ अपनी टेस्टमनी शेयर करना चाहता हूँ कि मुझे बाय बर्थ ही यूरिन की बहुत प्रॉब्लम थी और मुझे 2-3 ईयर्स से स्नीजिंग की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी। मैं बहुत सारे डॉक्टर से भी अपना ट्रीटमेंट कराया पर मुझे कोई रिलीफ नहीं मिला और मेडिसिन भी बहुत खाए, उससे नहीं मुझे रिलीफ मिला। और एक दिन मैं फेसबुक पे पास्टर सोनिया जी मिले और मैंने उन्हें अपनी प्रॉब्लम बताई और उन्होंने जब मेरे लिए प्रेयर की, आफ्टर प्रेयर मुझे रिलीफ मिला और मैं पूरी तरह से ठीक हो चुका हूँ अब उनकी प्रेयर के बाद। और मैं परमेश्वर और उनके दास पास्टर सोनिया जी को थैंक यू कहता हूँ कि उन्होंने मेरे लिए प्रेयर की और मुझे ठीक किया।